हेलो गाइस, तो आज आपको मैं बताऊंगा वॉशिंग मशीन के नल के बारे में कि वॉशिंग मशीन का नल कैसा आता है और कितने टाइप का आता है और क्या प्राइस रहता है। अगर आप भी मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये देखिए, ये अपना सादा नल है, ये अपना सादा नल है और ये जो है ये वॉशिंग मशीन का नल है। वॉशिंग मशीन के नल में ये थ्रेड रहता है, ये वाला ये थ्रेड रहता है, जो ये अपना वॉशिंग मशीन का पाइप रहता है, ये इसके अंदर बैठता है ऐसा। और उसके बाद जितने ये स्क्रू ड्राइवर से टाइट करना रहता है। इसमें 2-3 टाइप के आते हैं वॉशिंग मशीन का नल। ये देख सकते हो, ये भी वॉशिंग मशीन का ही नल है। ये नल सस्ता वाला है, ये नल जो है महंगा वाला है। ये नल आपको 450 रुपये का मिलता है और ये वाला जो नल है ये अपना 250 रुपये का मिलेगा। ये दोनों ही वॉशिंग मशीन के नल है। अगर आप भी मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।